आइए दोस्तों, आज मैं आपको मिलाता हूँ कबूतरी बाजों से और देखते हैं कि उन्होंने कितने कबूतर रखे हुए हैं और कैसे वो उनकी देखभाल करते हैं और कैसे वो उनको दाना पानी डालते हैं। मिलते हैं उनसे और उनका हाल अहवाल जानते हैं। ठीक है, आइए। हाल में साइड कर देंगे और क्या हाल है जनाब? दो जोड़ा देखते हैं। जी सर, एक मिनट में वीडियो रोकी ना।
subscribe to my channel. And also press this bell icon. कबूतर है ना क्या है क्या ना है इनका सिनारा
आज का जो ये कबूतरों का मंजर था वो मैंने आपको कंप्लीट दिखाया। और जाते जाते मैं आपसे फिर वही कहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि इस तरह की मेरी हर न्यू वीडियो आप तक पहुँच सके। अस्सलाम वालेकुम। Hey there.